औरंगजेब अत्यंत क्रूर हिंसक तुष्ट शासक था और हजारों निर्दोष लोगों की हत्या उसने की हजारों के लोग तुलवाए हजारों ब्राह्मणों के गले काटे पूरे राष्ट्र को ताज नस्कार कर डाला औरंगजेब हमारा आदर्श नहीं हमारे आदर्श तो शिवाजी और राणा जी हैं इस देश में छत्रपति शिवाजी छत्रपति संभाजी ऐसे ऐसे वीर योद्धा हुए महाराणा प्रताप की तलवारों की चर्चा है रानी लक्ष्मीबाई की चर्चा है फिर भी इस देश में औरंगजेब महान बताया जाता है तो निश्चित रूप से औरंगजेब महान बताना दुर्भाग्य है लेकिन अब हिंदू जाग रहा है इस देश की भयार बदल रही है दिशा दशा दोनों बदल रही है ভারতবর্ষের কলঙ্ক মুঘল বাবা ও জগৎগুরু রামভদ্রাচার্যের দাবি মুঘলদের নিশ্চিন্ন করতে হবে ভারত থেকে নমস্কার বন্ধুরা আমার নাম সরকার মুঘলদের নাম নাম পরিবর্তন করা নিয়ে বড় দাবি পরিবর্তনের সমর্থনে হিন্দু ধর্মগুরুরা রাস্তার পাশাপাশি তিনি মুঘলদের নামে নামাঙ্কিত শহরের নামও বদলাতে বলেছেন হিন্দু ধর্মীয় নেতারা নাম পরিবর্তনের দাবিকে আগেই সমর্থন করেছিলেন এবার সরকারের কাছে জগৎগুরু রাম ভট্টাচার্যের দাবি আর বাবা বাগেশ্বর বলেছেন ঔরঙ্গজেবকে মহান বলা আমাদের দেশের দুর্ভাগ্য ঔরঙ্গজেব অত্যন্ত ক্রুর শাসক হাজারো নির্দোষ লোক হত্যা উসনে কি হাজারো তেলু তোলবায় हजारों ब्राह्मणों के गले काटे पूरे राष्ट्र को कर डाला हमारा आदर्श नहीं हमारे आदर्श तो शिवाजी और राणा जी हैं इस देश में छत्रपति छत्रपति शिवाजी संभाजी ऐसे ऐसे वीर योद्धा हुए महाराणा प्रताप की तलवारों की चर्चा है रानी लक्ष्मीबाई की चर्चा है फिर भी इस देश में औरंगजेब महान बताया जाता है तो निश्चित रूप से औरंगजेब महान बताना दुर्भाग्य है लेकिन अब हिंदू जाग रहा है इस देश की भयार बदल रही है दिशा दशा दोनों बदल रही है कई हमारे पूर्वजों के ऊपर किया जुर्म करे और उसको तो हम शाहजहांपुर नाम दे रहे हैं तो अब हम उस तो स्थिति तो तो में नहीं है आज हम बदल सकते हैं जी बिल्कुल होना चाहिए क्योंकि जो पुराने रहे हैं मुगल जिनका कोई हमारे ऊपर एक प्रकार से कलंक लगा हुआ है अब वो नाम बिल्कुल बदलने चाहिए हमारे देश के जो शहीद रहे हैं उनके नाम पे आना चाहिए नाम नहीं ये बहुत शर्म की बात है ये सब बदलना चाहिए क्योंकि ने हमारे पूर्वजों बहुत अच्छा चार किया है और ये सब ठीक नहीं है तो बदलना चाहिए नाम जो है বন্ধুরা ভিডিওটি ভালো লাগলে দয়া করে লাইক শেয়ার করে দেবেন আমাদের পেজটা ফলো করে নেবেন আর আপনার মতামত কমেন্ট করে অবশ্যই জানান ধন্যবাদ